أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله النبي الأمين وعلى آله وأصحابه وأزواجه وسلم تسليما كثيرا فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه بسم الله الرحمن الرحيم وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين محترم ناظرين وسامعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته پچھلے دروس میں بات چل رہی تھی حقوق و فرائض کے سلسلے میں اس سیریز میں آپ تمام کا تہ دل سے استقبال کرتا ہوں آج جو اہم موضوع لے کر میں آپ کے سامنے حاضر ہوا ہوں وہ ہے ملازم اور مالک کے حقوق لیبر جس کو مزدور کہا جاتا ہے مزدوروں کے حقوق اسلام میں بہترین انداز میں جو ہے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سلسلے میں بہت ساری باتیں ہمیں بتائی ہیں اور دیکھیں عام طور سے مزدور ملازمت کرنے والے لوگ معاشرے کے جو ہے کمزور افراد میں ان کا شمار ہوتا ہے جن کا عام طور سے ان کی روزی روٹی کا مسئلہ ان کے گزر بسر کا مسئلہ جو ہے اس کا دار و مدار اہل ثروت مالداروں کے رحم کرم پر ہوتا ہے عام طور سے لوگ جو ہیں مالداروں کے ماتحتی میں کام کرتے ہیں ان کے جو بھی کام ہوتے ہیں اس کو انجام دیتے ہیں چاہے ان کے گھر پر جا کر ہو چاہے ان کے دکان وغیرہ میں یا کمپنی وغیرہ میں کام کرنے والے لوگ مالدار لوگوں کے جو ہیں زیر سرپرستی ان کے رحم کرم پر جو ہیں کام کرتے ہیں اور یہ لوگ جو ہیں مدد کے محتاج ہوتے ہیں کبھی ان کے کام ایسے ہوتے ہیں ہم جیسے معاشرے میں نظر ڈالتے ہیں کہ بہت سارے لوگ ہیں جو مسکین اور محتاج ہوتے ہیں عام طور سے جتنی ان کی ضرورت ہوتی ہیں یا تو اس سے کم ان کو تنخواہ ملتی ہیں یا اگر تنخواہ ملتی بھی ہیں تو اتنی ملتی ہے کہ ان کی بنیادی ضرورتیں جو ہیں پوری ہوتی ہیں عام جو معاملات ہوتے ہیں زندگی کے جو بھی رہن سہن کا معاملہ ہوتا ہے کھانے پینے کا اتنے جو ہیں بڑے پیمانے پر یہ لوگ نہیں کما پاتے میں کمزور طبقے کی بات کر رہا ہوں ورنہ عام ماشاءاللہ کچھ ایسے لوگ بھی ہیں اللہ تعالیٰ نے ان کو جو صلاحیتیں دی ہیں اس کی بنیاد پر بہت اچھے اچھے کمپنیوں میں جو ہے اچھے اچھے جاب پر ہوتے ہیں تو یہاں پر عام طور سے دیکھا جاتا ہے کہ جو کمزور یہ طبقہ ہیں یہ مالداروں کے جو ہیں ہاتھوں ظلم و زیادتی کا جو ہے شکار رہتا ہے تو شریعت نے جو ہے ان کے ساتھ بہتر خیرخواہی کرنے اور بہتر سے بہتر جو ہے طریقہ حسن سلوک کا اپنانے کا حکم دیا ہے تو آئیے مختصر وقت میں کچھ ان کے جو ہیں حقوق پر ہم روشنی ڈالتے ہیں سب سے پہلا بنیادی حق یہ ہے کہ جو مزدور ہمارے پاس کام کر رہا ہے وقت پر جو ہے اس کی مزدوری ادا کرنا چاہیے اسلام کی جو عظیم تعلیمات ہیں اسلام کی جو بہترین تعلیمات ہیں اللہ تعالیٰ نے کھول کھول کر جو ہیں اپنی تعلیمات اپنے احکامات اللہ تعالیٰ نے بندوں کو بتائے ہیں تو اسلام نے جو ہے مزدور کی محنت اس کی خدمت کی جو ہے بڑی اہمیت اسلام میں مذکور ہیں اسی طرح مزدور کی نفسیات کا جو ہے خیال رکھنے کا جو ہے شریعت نے ہمیں حکم دیا ہے اور مالکوں کو مالدار طبقے کو جن کے پاس مزدور کام کرتے ہیں نہ صرف مزدوری دینے کی تعلیم دی بلکہ اس بات پر زور دیا کہ وقت پر جو ہے ان کی تنخواہ دی جائے وقت پر ان کی مزدوری دی جائے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مشہور حدیث جو صحیح سنن ابن ماجہ میں علامہ الالبانی رحمۃ اللہ علیہ نے ذکر کیا ہے ابن ماجہ کی صحیح روایت باب اجر الاجیر میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اعط الاجیر حقہ قبل ان یجف عرقہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ مزدور کا پسینہ سوکھنے سے پہلے جو ہے اس کی مزدوری ادا کرو الحمدللہ آج بہت سارے لوگ ہیں جو اس کی پابندی کرتے ہیں لیکن وہیں پر کچھ ایسے لوگ بھی ہیں جو شریعت کی جو ہے اس تعلیم کی خلاف ورزی کرتے ہیں کہ مزدوری تو پوری لیتے ہیں پسینہ تو کیا پسینہ سوکھنا کیا بلکہ معاملہ اور بڑھ جاتا ہے کہ وہ اپنا کام بھی پورا کرتا اس کا پسینہ بھی سوکھ جاتا ہے مہینے پہ مہینے سال پہ سال گزرتے ہیں بہت سارے لوگ ایسے بھی ہیں جو وقت پر جو ہے مزدوری نہیں ادا کرتے وقت پر جو ہے مزدوری ادا نہیں کرتے ہیں ان کو ڈرنا چاہیے اس بات سے کہ وہ شریعت کی مخالفت بھی کر رہے ہیں اور بندوں کے جو حقوق ہیں یہ بنیادی حق ہے کہ جس سے ہم نے عہد کیا جس سے وعدہ کیا اور مزدوری پوری ہم نے لی
उसको वक्त पर जो है उसकी मजदूरी दें, वरना वादा खिलाफी भी हो जाएगी और बहुत सारे जो है उससे बहुत सारी चीज़ें लाजिम आती हैं। चेन्नई का एक वाकया हमारे एक उस्ताद मोहतरम ने जो है वाकया सुनाया था कि चेन्नई की एक बड़ी कंपनी में उसका जो ज़िम्मेदार था वो काफ़ी ताखिर किया करता था, मजदूरी देने में काफ़ी ताखिर किया करता। उसके पास मुसलमान के अलावा गैर मुस्लिमों की एक बड़ी तादाद जो है काम करती थी, महीना, दो महीने, तीन महीने, कभी कई महीने जो है गुजर जाते, ताखिर करता। लेकिन एक मरतबा ऐसा हुआ, किसी दर्स में वो बैठा हुआ था जिसमें उसने अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस सुनी, आतुल अजीरा अजरहू क़ब्ल अन यजिफ़ अरक़ुहुम, के मजदूर को उसका पसीना, उसके जो है पसीने सूखने से पहले उसकी मजदूरी अदा करो। तो उसके दिल पर ऐसा असर हुआ, उसने अहद किया कि आज से मैं ताखिर नहीं करूँगा। तो उसने बराबर जो है महीने पर, बल्कि महीना ख़त्म होने से पहले जो है उसने तनख्वाह देना जो है शुरू कर दी। तो जो लोग वहाँ काम कर रहे थे, ख़ास उस गैर मुस्लिम, काफ़ी मुतासिर हुए और उन्होंने जो है आकर उससे पूछा भी कि क्या मामला है कि आप तो हमेशा ताखिर से जो है हमें तनख्वाह देते थे, आज ऐसा है कि आज से आपने इस महीने से जो है वक्त पर तनख्वाह देना शुरू कर दिया। तो उसने कहा कि हमारे नबी मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें ताकीद की है, मुझे हदीस नहीं मालूम थी, मैंने हदीस सुनी है तो मैंने चाहा कि इस्लाम की तालीमात पर अमल करूँ। देखिए इसका इतना असर हुआ, शेख मोहतरम बता रहे थे कि कई लोग जो है इस्लाम में दाखिल हो गए, इस्लाम की तालीमात पर अमल करके जो है इसको सीख कर उससे मुतासिर होकर दायरे इस्लाम में दाखिल हो गए। अल्लाह अकबर। वहीं ऐसा कहीं ऐसा ना हो कि हमारे बदसलूकी की वजह से जो गैर मुस्लिम है वो गैर मुस्लिम ही रहें और जो मुसलमान तबका कमज़ोर हैं अगर वो मुर्तद हो जाए, इस्लाम को छोड़ दें हमारे बदसलूकी की वजह से, कहीं ऐसा ना हो। हमें गौर करना चाहिए, हमें गौर करना चाहिए। अगर छोटी छोटी तालीमात इस पर अगर हम पाबंदी करते हैं तो देखिए गैर मुसलमान भी इस्लाम में दाखिल हो सकता है। अल्लाह अकबर। अल्लाह हमें अमल की तौफीक अता फरमाए। तो जहाँ देखिए एक हक़ ये भी है कि जैसे मैंने कहा कि उसका हक दिया जाए वक्त पर, तो वहाँ पर देखिए जहाँ इस्लाम ने ताकीदी हुक्म दिया कि वक्त पर उसकी मजदूरी दी जाए, वहीं इस बात की भी ताकीद की कि अगर कोई इसका हक अदा नहीं करता है कल क़ियामत के दिन अल्लाह ताला उससे पूछेगा, उसका मुआखदा करेगा और अल्लाह ताला ऐसे शख्स के हक़ में जो है वकील बनकर वकालत अल्लाह ताला फरमाएगा। हदीस खुदूसी हैं सही बुखारी में, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह ताला ने फरमाता है, हदीस खुदूसी जिसमें अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते हैं अल्लाह ताला फरमाता है, उसको हदीस खुदूसी कहा जाता है। अल्लाह ताला ने फरमाया कि तीन ऐसे लोग हैं कल क़ियामत के दिन मैं खुद उनकी वकालत करूँगा। पहला वो जिसने किसी मेरे साथ जो है अहद पैमान किया, अल्लाह ने कहा जो मेरे साथ अहद पैमान करता है फिर गद्दारी करता है। दूसरा वो कि जिसने किसी आज़ाद शख्स को जो है बेच दिया, आज़ाद था, कोई ग़ुलाम नहीं था, आज़ाद को बेचकर उसके पैसे खाए। और तीसरा जो हमारे मौजू से मुतालिक है, जिसने किसी को मुलाजमत पर रखा, मजदूरी पर रखा और उससे पूरा काम लिया लेकिन उसकी पूरी मजदूरी अदा नहीं की। तो अल्लाह ताला याद रखें, जिसका वकील अल्लाह हो तो उससे कौन बच सकता है, कौन जो है उससे बच सकता है। अल्लाह ताला अगर मुआखदे पर आए बहुत बड़ा जो है जुर्म कहलाएगा। इसी तरह दूसरा अहम हक मज़दूर का ये है कि ज़रूरियात ज़िंदगी का इंतज़ाम। देखिए आम तौर से मज़दूर दो किस्म के होते हैं, एक वो होता है जो वक्ती तौर से कुछ वक्त के लिए एक दिन या एक महीने के लिए जो है काम करता है, मजदूरी करता है। एक वो होता है जो हमेशा हमारे साथ लगा हुआ है मजदूरी करने के लिए, हमारी खिदमत के लिए। तो जो वक्ती तौर से हैं तो जब उसका वक्त ख़त्म हो जाएगा उसकी मजदूरी का वो मुस्तहिक होता है, उसको मजदूरी दे दें मालिक का हक जो है ख़त्म हो जाता है। दूसरा वो जो हमेशा हमारे साथ जो है रहता है, हमारी खिदमत करता है। पुराने कदीम ज़माने में ग़ुलाम लौंडी की शक्ल में जो है लोग रहते थे, खिदमत करते थे। आज भी कुछ लोग होते हैं जो साल साल जो है हमारे साथ लगे रहते हैं। तो वहाँ शरीयत ने इस बात का हुक्म दिया है कि हम उनके हसब इस्तेआत जो है खाने पीने का इंतज़ाम भी करें, उनके लिए लिबास का भी इंतज़ाम हम करें। क्योंकि हमारे अगर हमने अहद किया है पहले से, बाज़ लोग आज ऐसे होते हैं जो पहले से कह देते हैं कि हम सिर्फ तनख्वाह देंगे, पैसा देंगे, कुछ और नहीं देंगे। और बाज़ होते हैं अल्हम्दुलिल्लाह एहसान करते हैं लोगों पर, हसब ताकत अल्लाह ताला ने दिया है, पहले से अहद भी होता है, मुआहदा तय होता है कि हम कपड़ा, घर रहने के लिए घर भी आपको देंगे और लिबास भी जो है हसब इस्तेआत आपको दिए, इसका इंतज़ाम किया जाएगा। तो उनके सिलसिले में शरीयत ने हुक्म दिया। अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की मशहूर रिवायत सही मुस्लिम में, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अगर तुम्हारा कोई खादिम तुम्हारे लिए कोई खाना लेकर आए बनाकर, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा उसने मेहनत की है, उसने जो है धुआं वगैरह बर्दाश्त किया है, तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा फल युक़इदुहु मअ, अपने साथ उसको बिठाएं, जो खाता है उसको भी खिलाएं।
और अगर कम मकदार में है कम से कम एक लुखमा दो लुखमे जो है उसको दे दें। ये ताकीद जो है अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने की और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद इस पर अमल भी किया। सहाबा को काफ़ी उभारा। अबू ज़र गफारी रदी अल्लाह तआला अन्हु की मशहूर रिवायत जिसमें अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनसे कहा, इख्वानुकुम खवलकुम जअलहुमुल्लाहु तहत अयदीकुम फमन काना अखूहु तहत यदिही फलयुतइमुहु मिम्मा याकुल वलयल्बिसहु मिम्मा यल्बस। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, देखो तुम्हारे ग़ुलाम तुम्हारे ज़ेर दस्त जो है भाई हैं, जिसका भाई उसके मातहत हो उसे खिलाएं, जो वो खुद खाता है उसे पहनाएं, जो खुद वो पहनता है। यहाँ तक जो है शरीयत ने हुक्म दिया है, ताकीद की है। इसी तरह एक अहम हक़ ये है कि उसके साथ हुस्न सलूक किया जाए, उसके साथ अच्छा मामला किया जाए। खुद प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी हमारे लिए नमूना है, आइडियल है, उस्वा है। अनस बिन मालिक रज़ी अल्लाहु तआला अन्हु, अबू हमज़ा रज़ी अल्लाहु तआला अन्हु, जिन्होंने 10 साल तक प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत की, खुद अपने बारे में कहते हैं कि मैंने 10 साल तक अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत की, जो बेहतरीन सलूक अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मेरे साथ किया। कहा कि अल्लाह के नबी ने ना कभी उनको डांटा, कभी ना आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको झिड़का। हत्ता के कहते हैं कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जब मैंने कोई काम नहीं किया तो नहीं, ऐसा नहीं कहा कि ऐसा क्यों नहीं किया, ये काम ऐसा क्यों नहीं किया, फ़लाँ वक्त पर क्यों नहीं किया। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कभी ऐसा कोई बात नहीं कही, बल्कि खुद कहते हैं एक मरतबा अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझे एक काम के लिए भेजा। मैं रास्ते में गया, बच्चे खेल रहे थे, मैं भी बच्चा, बचपन था आपका, 10 साल की उम्र थी जब आपने काम शुरू किया, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत की, बच्चों के साथ खेलने में लग गए। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आए और पीछे से जो है उनको इशारा किया या हाथ अपना रखा, लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ना डांटा ना आपने उनको मारा। अल्लाहु अकबर। ये सलूक जो है अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का था। इसी तरह एक हक बुनियाद ये है मजदूर का कि अफू दरगुजर का मामला, इंसान है कि मजदूर भी जो है इंसान होता है, इंसान गलतियों का पुतला है। कितना बड़ा इंसान हो, कितना अल्लाह का नेक बंदा हो, उससे गलती होती है। कितना बड़ा मालदार हो, कितना बड़ा अपने आप को समझता हो, उससे भी गलती होती है। तो एक मजदूर है, कमज़ोर तबका है, एक इंसान है, बहसियत बशर बहसियत इंसान, गलती हर एक से होती है। शरीयत ने इस बात का हुक्म दिया कितनी बड़ी गलती हो, अदना गलती तो माफ़ करें, छोटी से छोटी, बड़ी से भी गलती हो तो हम माफ़ करें। अल्लाह के नेक बंदों की सिफात अल्लाह ताला ने बताए, सूरह आले इमरान में कहा, वल्काज़िमीन अल-ग़ैज़ वल-आफ़ीन अन-नास वल्लाहु युहिब्बुल मुहसिनीन। गुस्से को पी जाने वाले, अपने आप को गुस्से को जो है कंट्रोल में रखने वाले, लोगों को माफ़ करने वाले, और अल्लाह ताला एहसान करने वालों को पसंद करता। इस ज़िम्न अमीर माविया रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का वाक़िया मशहूर है कि आपने अपने ख़ादिम को एक मरतबा हुक्म दिया कि कुछ गर्म पानी, ज़रूरत थी आपको, गर्म पानी आपने मंगवाया, गलती से मज़दूर ने आपके ख़ादिम ने जो है आपके ऊपर उसको डाल दिया, गलती हो गई। वो ला के देना पेश कर रहा था कि गलती से उनके ऊपर गिर गया, फ़ौरन गुस्सा हो गए, उसने आयत करीमा पढ़ी, वल्काज़िमीन अल-ग़ैज़। फ़ौरन जब रब का कलाम आपने सुना, गुस्से को कंट्रोल किया, और उसने चाहा कि सिर्फ गुस्से को आपने कंट्रोल किया, कहीं ऐसा ना हो कि आप मुझे सज़ा दें या कुछ हुक्म नाफिज कर दें। वला आफ़ीन अन-नास, आयत का अगला टुकड़ा उसने पढ़ा तो आपने कहा मैंने तुझे माफ़ कर दिया। फिर उसने कहा वल्लाहु युहिब्बुल मुहसिनीन। अल्लाहु अकबर। अल्लाह ताला एहसान करने वालों को पसंद करता है। तो माविया रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने कहा, मैं जा, मैंने तुझे अल्लाह के लिए आज़ाद कर दिया। अल्लाहु अकबर। देखिए कितना बड़ा एहसान सहाबाए किराम, ऐसे कई मिसालें मिलती हैं। उम्मुल मोमिनीन सफ़िया रज़ी अल्लाह तआला अन्हा के बारे में मशहूर हैं कि उनके खादिमा ने उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से शिकायत की उनके सिलसिले में, कई बातें, कई इल्ज़ाम लगाए, लेकिन जब साबित हुआ कि वो गलती पर हैं और उम्मुल मोमिनीन बिल्कुल जो हैं अपने मामलात में सच्ची हैं, तो आखिर में जो हैं उम्मुल मोमिनीन ने सफ़िया रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने उसे पूछा कि बताओ आखिर तुमने मेरे ख़िलाफ़ ये इल्ज़ाम क्यों लगाए, उमर के पास जाकर शिकायत क्यों की, और ऐसी शिकायत जो मेरे पास, वो चीज़ें जो मेरे अंदर नहीं हैं। तो उसने कहा कि शैतान ने मुझे इस पर वरगलाया था। अल्लाह अकबर। आपके बारे में आता है कि आपने उसको आज़ाद कर दिया, कोई इंतकाम नहीं, कोई बदला नहीं, बल्कि उसको आज़ाद ही कर दिया। अल्लाह अकबर। ऐसे बेशुमार मिसालें जो हैं अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी में, आपके सहाबा सहाबियात की ज़िंदगी में हमें मिलती हैं। हमें भी चाहिए कि हम इस उसवे को अपनाएँ, आज बहुत ज़रूरत है। और आज देखिए, आज जो हालात हमारे साथ चल रहे हैं, लॉकडाउन के जो मसाइल हैं, तकरीबन 2 महीने होने को हैं और आगे पता नहीं कितने दिन ये मामला होगा। हम अच्छा सलूक करें, एहसान करें लोगों पर, चाहे हमारे पास वो काम करें ना करें। दिनों में बहुत सारे लोग मजबूर हैं, बाहर नहीं निकल सकते,
तो बग़ैर काम के भी हम कोशिश करें, अल्लाह ने हमें दिया है तो हम कुछ उनका ताउन करें, बग़ैर मेहनत मजदूरी के भी जो है उनसे उनका ताउन करें, उनकी ज़रूरियात की ज़िंदगी की तकमील के सिलसिले में कोशिश करें, अल्लाह ताला जो है हमें बरकत देगा। हो सकता है इस वजह से इस नेकी को अल्लाह कबूल करके हालात को सुधार दे, हमारे माल में अल्लाह बरकत दे, तिजारत में अल्लाह बरकत दे, अगले एक दो महीने में इंशाल्लाह लॉकडाउन ख़त्म होने पर हो सकता है अल्लाह बहुत ज़्यादा बरकत दे और कारोबार में तरक्की हो सकती है इंशाल्लाह, इन लोगों की दुआएँ हम दें। इसी तरह देखिए ताकत के मुताबिक जो है काम लेना चाहिए, जितनी ताकत है खादिम के पास, ऐसा नहीं कि कभी हो सकता ख़ास तौर रमज़ान का महीना रोज़े रखते हैं तो हम उनकी ताकत के हिसाब से काम लें, रोज़ा रखते हैं हम आम दिनों में जो काम कर सकते हैं रोज़ा रखकर उतना काम नहीं कर पाता इंसान। इसी तरह कभी इंसान भूखा रहता है, कभी भूखा काम पर आ जाता है, कभी बीमार रहता है, मजबूरी है आ जाता है, कहीं तनख्वाह ना कट जाए तो हम लोगों की ज़रूरियात, लोगों के हालात का जो है ख्याल रखें, लोगों के हालात का भी ख्याल रखें, आम हालात में भी, आम हालात में भी जो है इस बात का ताकीद हुक्म दिया अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, जितनी ताकत है उतना ही उसको मुकल्लफ किया जाए, जितनी ताकत है उतना ही मुकल्लफ किया जाए। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सही रिवायत सही बुखारी, इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने अपनी मशहूर किताब अदबुल मुफरद में इसको जिक्र किया है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा वला युकल्लफ इल्ला मा युतीक, कहा कि गुलाम को मजदूर को जो भी खादिम हो उसको उतना ही मुकल्लफ किया जाए जिसकी वो ताकत रखता है, ताकत से ज़्यादा उसको मुकल्लफ ना किया जाए, ज़िम्मेदारी ना दी जाए। और अगर कोई देता है, अल्लाह के नबी सास ने दूसरी रिवायत में अल्फाज आए हैं, आपने फरमाया फ़इन कल्लफ़हु मा यग़लिबुहु फ़लयुइनहु अलैह, ये अल्फाज जो है सही बुखारी में मौजूद हैं। अल्लाह के नबी सास ने फरमाया अगर ऐसे काम का मुकल्लफ करता है जो उस पर गालिब आ जाए, वो अकेला नहीं कर सकता, मालिक को चाहिए कि उसका साथ दे, कोई चीज़ उठानी है हम भी उसका साथ दें, कोई काम करना है जो खुद अकेला नहीं कर पा रहा है या चंद मजदूर मिलके भी नहीं कर रहे हैं तो हम भी उसका साथ दें, हम भी उसका शरीक हो जाएं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेहतरीन जो हैं तालीमात हैं। तो ये चंद मुख्तसर जो हैं मुख्तसर वक्त में मैंने ये हुकूक जो हैं आपके सामने रखे हैं। अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह ताला हम तमाम को सही मानों में इस्लाम की हर तालीमात को जो है समझने अमल करने की अल्लाह तौफीक अता फरमाएँ। ख़ास तौर से लेबर्स के ताल्लुक से, मज़दूरों के ताल्लुक से, मुलाजिमों के ताल्लुक से जो ताकीद हुक्म अल्लाह ताला ने प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें दिया है, इस सिलसिले में जो है कम हक़ इन तालीमात पर अमल करने के अल्लाह तौफीक अता फरमाएँ। अल्लाह ताला दूसरों के लिए हमें आइडियल बनने की तौफीक अता फरमाएँ। अल्लाह ताला हमारी खिदमात को अल्लाह कबूल फरमाएँ। अल्लाह वक्त में, तिजारत में, माल में बरकत अता फरमाएँ। हर एक के जो है हुकूक़ का हक़ अदा करने की सआदत अल्लाह नसीब फरमाएँ। आमीन सुम्मा आमीन वमा अलैना इल्लल बलागुल मुबीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।